एंजल इंजन को काम नहीं करने देंगे। तुम कीबोर्ड ऐसे हाथ में पकड़ के बैठे हुए हो। ऊपर से कूद रही है बार बार इस पे। एंजल इसको भी अच्छा लगता है पैम्पर बार। फेस तो दिखा दो सबको। तो तुम ऐसे ही बैठे रहोगे अपना कीबोर्ड लेके? तुम्हारा दोस्त कहाँ गया? तुम्हारा इस मियो के साथ की फ्रेंडशिप हो गई।